नमस्कार मित्रों, स्वागत है। आज से हमारा हाई कोर्ट का समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का बैच औपचारिक रूप से प्रारंभ हो रहा है। हालांकि वीडियो लेक्चर्स उसमें हमने 22 दिसंबर से ही शुरू कर दिए थे, लेकिन जो सबसे ज़रूरी सेगमेंट है, जो सबसे क्रूशियल और इम्पॉर्टेंट सेगमेंट है टेस्ट सीरीज का, डेली टेस्ट वाला, वो आज से हम प्रारंभ कर रहे हैं। और आज तक ही हमने जो है विशेष छूट के साथ उसमें एडमिशन की डेट भी रखी थी। तो अगर आप चाहते हैं कि अभी भी आप हमसे जुड़ें तो आज ही आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं और हमारे साथ पहले दिन से ही इस टेस्ट प्रोग्राम में जुड़कर आप टॉपिक वाइज टेस्ट को सॉल्व करते चलिए। बाद में जब एग्ज़ाम के पहले आपको फुल टेस्ट इत्यादि भी मिलेंगे, लेकिन टॉपिक वाइज जो टेस्ट होता है वो आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, बहुत ज़रूरी होता है। और उससे आप एक्चुअल में आपने जो पढ़ा है उस टॉपिक को, उसको सही से जज कर पाते हैं कि आप उसको कितना आप याद कर पाए हैं, क्या कमियां रह गई हैं, क्या रिवीजन करना है, या उस टॉपिक में अगर आपने कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट छोड़ दिया है तो उसको आप कैसे कवर करेंगे। तो ये सब सारी चीज़ें जो है टेस्ट से आपकी सॉल्व हो जाती हैं। तो टॉपिक वाइज टेस्ट आज से टेलीग्राम ग्रुप में प्रारंभ हो रहा है, शाम से ये टेस्ट होगा। अगर आप चाहें तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन करके और पहले दिन से ही हमारे साथ जो है जुड़ सकते हैं। हालांकि आप जब भी जुड़ेंगे तो ये टेस्ट आपको तब भी प्रोवाइड हो जाएंगे, लेकिन आज से अगर एक सिस्टमेटिक तरीके से पहले दिन से कोई शुरुआत करता है तो उसको ज़्यादा लाभ मिलता है, ये सभी लोग जानते हैं। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के बैच में भी हम लोग इस चीज़ को एक्सपेरिमेंट करके आजमा चुके हैं। जिन लोगों ने लगातार हमारे टॉपिक वाइज टेस्ट टेलीग्राम ग्रुप में दिए थे, अटैम्प्ट किए थे, उन लोगों ने जो है बेहतर परफॉर्मेंस किया है हमेशा। तो आपके पास अभी भी समय है और छूट भी जारी है। आज अंतिम दिन है उस छूट का। आप जुड़ना चाहें तो आज जुड़ सकते हैं। आप सभी को नमस्कार, धन्यवाद, ऑल द बेस्ट।